एक छोटे से शहर में अदरक और शहद रहते थे। अदरक थोड़ा तीखा था और शहद बहुत मीठा। एक दिन शहर में राहुल नाम का लड़का बहुत पुरानी खांसी से परेशान था। वो खांसते खांसते थक गया था। तभी अदरक बोला, मैं हूँ अदरक, खांसी का दुश्मन। और शहद मुस्कुराकर बोला, और मैं हूँ शहद, मीठा इलाज। दोनों ने मिलकर कहा, अगर हमें साथ खाओगे तो पुरानी से पुरानी खांसी भी भाग जाएगी। राहुल ने अदरक और शहद को साथ खाया। कुछ ही दिनों में उसकी खांसी गायब हो गई। अदरक और शहद खुश होकर बोले, प्रकृति का छोटा सा जादू, अदरक और शहद साथ खाओ।